नमस्कार दोस्तों, अभी हाल ही में बप्पी लहरी जी की मृत्यु हो गई और उनकी मृत्यु के बाद एक बीमारी है जो काफी जोरों शोरों में चर्चा पर है। कहा जा रहा है कि बप्पी लहरी जी की मृत्यु ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया नामक बीमारी से हुई है। तो आखिर ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया नामक ये नई बीमारी है क्या, इसके दुष्परिणाम क्या हैं, ये किस कारण से होती है, आज इन सारी बातों पे हम चर्चा करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो आइए जानते हैं कि आखिर ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया क्या होता है। जब हम सोते हैं तो हमें सोते टाइम हमें सांस लेने के सिर्फ दो ही माध्यम होते हैं हमारी शरीर के अंदर, या तो हम नाक से सांस लेते हैं या तो हम मुंह के द्वारा सांस ले पाते हैं। लेकिन अगर हम सोते रहें और ऐसी कंडीशन में हमारे गले पर कोई भार पड़े तो हमें सांस लेने में काफी दिक्कत होगी। अब आप सोच सकते हैं कि अगर आप सो रहे हैं और सोते सोते आपको अगर ऐसा लगे कि आपके गले पर किसी चीज का भार पड़ रहा है जिससे आपको सांस लेने में काफी तकलीफ हो रही है, तो सोचिए फिर आगे क्या होगा। आपने अक्सर देखा होगा कि जो लोग थोड़ा हेल्दी होते हैं उनके सोते टाइम पर उनके मुंह से खर्राटे की आवाज आती है। उनके सोते हुए अलग अलग तरह के साउंड आते हैं, घर घर करके आवाजें आती हैं। इसी को खर्राटा कहते हैं। ऐसा नहीं है कि खर्राटे लेने वाला व्यक्ति पूरी रात लगातार खर्राटे लेता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। खर्राटे लेने वाले व्यक्ति की नींद बीच बीच में खुलती है, अचानक वो चौंक करके उठता भी है और उठने के बाद एक लंबी सांस लेता है और फिर दोबारा उसी पोजीशन में सो जाता है। दोबारा फिर वही प्रक्रिया चालू हो जाती है, उनके खर्राटे की प्रक्रिया फिर से शुरू हो जाती है। अब ऐसा क्यों होता है, आपने कभी ये सोचा है? तो आइए जानते हैं कि आखिर ये प्रक्रिया क्यों होती है। दरअसल जब हम सोते हैं तो हमारी सांस जो है वो गले से होकर के लंग्स तक जाती है। अक्सर आपने देखा होगा कि जो थोड़ा हेल्दी लोग होते हैं उनके गले में यहाँ पर, जिसको कि डबल चिन कहते हैं, वहां पर एक्स्ट्रा फैट जमा हो जाने के कारण ये लटक आता है, थोड़ा सा ज्यादा फैट हो जाता है, वहां पर एक्स्ट्रा फैट जिसको कहते हैं जमा हो जाता है, उसी को डबल चिन भी कहते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर बप्पी लहरी जी की फोटो देख पा रहे हैं, उनके यहाँ गले में डबल चिन है, यानी कि एक्स्ट्रा फैट वहां पर आ गया है। ऐसी कंडीशन जब रहती है तो ये एक्स्ट्रा जो फैट हमारे गले में जमा हुआ होता है वो सोते समय हमारे गले पे ज्यादा प्रेशर डालता है, जिस वजह से खर्राटे भी आते हैं। और कभी कभी खर्राटे लेते लेते व्यक्ति अचानक उठ जाता है क्योंकि उसे ये महसूस होता है कि हमें सांस लेने में दिक्कत हो रही है या हमारे गले पर कोई प्रेशर पड़ रहा है। यही जो प्रेशर गले पर पड़ रहा है इसी को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं, यानी कि जो दिक्कतें सोते वक्त व्यक्ति को आती हैं वही बीमारी है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया ये ज्यादातर हेल्दी लोगों के ही होती है, जिनका शरीर काफी वजन वाला होता है, जिनको सोते वक्त खर्राटे लेने की आदत होती है। ये बीमारी उन्हीं के साथ होती है। ये कोई वैसी बीमारी नहीं है, लेकिन हाँ, बप्पी लहरी जी की मौत ने हमें इसका एक सबक भी सिखाया है, जिसकी वजह से हमें इस बीमारी का पता चल पाया है। वरना आमतौर पर लोग खर्राटे को आम समझते थे कि व्यक्ति सोते वक्त सिर्फ खर्राटे ले रहा है, लेकिन बप्पी लहरी जी की मौत के बाद ये पता चला है कि ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया ये एक बीमारी है जो कि हेल्दी लोगों की और डबल चिन में फैट जमा हो जाने के कारण होती है, जो कि खर्राटे में बदल जाती है, जिससे व्यक्ति को गले में दिक्कत होती है, गले में प्रेशर पड़ता है, ऐसा महसूस होता है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। तो आइए अब जान लेते हैं कि ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जो बीमारी है वो कितनी तरह की होती है। मूल रूप से देखा जाए तो ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जो बीमारी है वो साधारणतः 3 तरह की होती है। फर्स्ट है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। ये सबसे कॉमन टाइप है। इसमें ऐसा होता है कि ब्रीथिंग टाइम पे ब्रीथ को पास होने के लिए उसमें प्रॉब्लम होती है, जिस वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है, हमारी ब्रीथिंग को पास होने में काफी प्रॉब्लम होती है। सेकंड है कंट्रोल स्लीप एपनिया। इसमें ऐसा होता है कि सांस हमारी बार बार रुकती है पर कुछ देर के बाद अपने आप अचानक सांस नॉर्मल हो जाती है, लोग सामान्य जीवन बिताने लगते हैं। ऐसी कंडीशन को सेंट्रल स्लीप एपनिया कहते हैं। और हमारा थर्ड है कॉम्प्लेक्स स्लीप एपनिया। इस डिसऑर्डर के अंदर हमारा ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया और सेंट्रल स्लीप एपनिया दोनों के ही लक्षण पाए जाते हैं। ये काफी भयानक होता है, ये कंडीशन काफी ही भयावह होती है। इस कंडीशन में व्यक्ति सोते सोते ये नहीं समझ पाता है कि उसको सांस लेने में कोई प्रॉब्लम हो रही है या फिर कोई और दिक्कत, वो समझ नहीं पाता है, सिर्फ वो छटपटाता है सोते टाइम। और ऐसी ही कंडीशन वो होती है जिसमें व्यक्ति की सोते सोते मृत्यु हो जाती है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप चैनल पर हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। हम फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट फैक्ट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।